My dear students, good morning to all. Now, in previous class, we have studied exercise 1 to 12 example. Homework I have given that one. You may have completed that. Now, multiple choice question. Okay. First of all, multiple choice question, MCQs. First question, the largest 6-digit number exceeds the largest 5-digit number by option given A, B, C, D, 4 options, 90,000. B 9000, C 9000, C option 99,000 and D 9 lakh. 1, 10, 100,000, 10,000 lakh. Okay, 9 lakh. Among these four options, one option is right and remaining three options are wrong. Now, what it is given? The largest 6-digit number. We should know which one is the largest 6-digit number. Exceed. What is the meaning of exceed here? Exceed means less. Yani kam. In bracket, I am writing here the meaning of that. Exceed means what? Less. The largest 5-digit number. And you should know which one is the largest 5-digit number also. Abhi samajh mein exceed ka matlab kya hai? Less. And then the largest 6-digit number less the largest 5-digit number by. Yani ek largest 6-digit number likhna hai hame. Aur baad mein likhna hai largest 5-digit number. Phir in dono kya karna hai? Exceed ka matlab kya? Less. Less yani kya karna hai unka? Minus. What we have to do? Minus. Okay. Now tell me, which is the largest 6-digit number? Take 6 finger. 1, 10, 100, 1000, 10,000 lakh. Means 9,99,999. So how many times we have to write 9 here? 6 times. 6 times we have to write. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 1, 10, 100, 1000, 10,000 lakh. 9,99,999. Understood? This is the largest 6-digit number. Now tell me, which is the largest 5-digit number? Largest 5-digit number means 9 how many times we have to repeat? 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. 99,999. Okay. 99,999. Now here nothing means we can place here 0. Now exceed. Exceed means what we have to give? What we have to do of these two numbers? माइनस क्यों माइनस करना है क्योंकि यहां पर दिया है लार्जेस्ट 6-digit नंबर एक्सीड्स एक्सीड का मतलब कम लेस ओके नाउ डू माइनस नाउ 9 + 9 - 9 = 0 हियर आल्सो 9 - 9 = 0 हियर 0 हियर आल्सो 0 9 - 9 = 0 9 - 0 = 9 सो व्हाट ऑप्शन वी आर गेटिंग आंसर हियर 1, 10, 100, 1000, 10,000 lakh 9 lakh Which option? A, B, C, D. 9 lakh. Mean this one. Last one. So put right for D. 9 lakh. Understood? Ek largest 6-digit number likhna hai. Dusra likhna hai. Largest 5-digit number. Aur un dono kya karna hai? Minus. Kyun minus karna hai? Kyunki yahan exceed diya hai. Understood? So note down this one. Now second example look that. What it is given? Sum of the predecessor and the successor of the smallest 5-digit number is... Option A 10,000, B 10,001, C 99,999 and D 20,000. Now what it is given? Sum yani plus karna hai of the predecessor. Predecessor means before number. And the successor. Successor means after number or next number. Of the or otherwise predecessor means we have to do minus 1 and successor means we have to do plus 1. Of the smallest 5-digit number. Smallest 5-digit number. At first, we should know which is the smallest 5-digit number. Take 5 finger, 1 and how many 0? We have to put 4. Means 1, 10, 100, 1000, 10,000. Means 10,000 is the smallest 5-digit number. Smallest 5-digit number is 10,000. How many zeros? 4 0. Understood? Now, abhi iska kya lena hai pehle? Question ke hisab se, predecessor. Hum pehle predecessor find karenge. Uske baad what we have to find? Successor. और प्रेडिसेसर और सक्सेसर फाइंड करने के बाद उन दोनों का क्या करेंगे हम यहाँ पर सम सम प्रेडिसेसर का और सक्सेसर का किसका स्मॉलेस्ट 5-digit नंबर नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड प्रेडिसेसर नाउ 10,000 दिस इज द स्मॉलेस्ट 5-digit नंबर प्रेडिसेसर मींस -1 नाउ 0 - 1 पॉसिबल नॉट पॉसिबल सो कट दिस 0 बोरो 1 फ्रॉम हियर टेक अब यहाँ 0 है व्हेनेवर 0 इज प्रेजेंट देन वी हैव टू राइट हियर 9 अब यहाँ 10 के पहले 9 रहा यहाँ पर भी 0 इसलिए कट करके 9 इधर भी 0 है इसलिए 9
और ये वन को भी काट के वन के पहले क्या आता है वहां जीरो, सब कुछ कैंसिल कर देंगे बाद फिर माइनस कर देंगे। नाउ टेन, टेन माइनस वन नाइन, हियर ऑल्सो नाइन, हियर ऑल्सो वॉट नाइन, हियर रिमेन्स नाइन एंड हियर जीरो, नो नीड टू राइट दैट वन, मीन्स 9999। सो इज 9999, अंडरस्टूड, 9999। ये क्या आया, प्रेडिसेसर। इन द सेम वे वी हैव टू फाइंड व्हाट सक्सेसर, 10,000 प्लस वन, जीरो प्लस वन वन, जीरो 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 वन मीन्स 10,000 वन, 10,000 व्हाट वन, वन टेन हंड्रेड थाउजेंड, 10,000। सो हियर 10,000 वन, अंडरस्टूड। अब इन दोनों को क्या करना है, सम, सम मतलब इन दोनों को क्या करेंगे अभी, प्लस, हियर नथिंग मीन्स वी कैन प्लेस देयर जीरो ऑल्सो, ओके। नाउ डू एडिशन, सम, सम ऑफ द प्रेडिसेसर, सो दैट्स व्हाई वी हैव टू डू प्लस। नाउ 9 प्लस वन टेन, कैरी वन, 9 प्लस वन टेन, अगेन कैरी वन, 9 प्लस वन टेन, अगेन कैरी वन, 9 प्लस वन टेन, ओके, कैरी वन, वन प्लस जीरो वन, ओके, एंड वन प्लस वन टू, मीन्स विच ऑप्शन वी आर गेटिंग हियर, 20,000, विच ऑप्शन ए बी सी डी, डी, विच ऑप्शन डी, सो पुट राइट फॉर डी, अंडरस्टूड, सो नोट डाउन दिस वन। थर्ड एग्जाम्पल, डिफरेंस ऑफ द लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर एंड द स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर इज 98,999, बी 99,999, सी 98,666 एंड लास्ट वन 9,999। सो डिफरेंस ऑफ द लार्जेस्ट, डिफरेंस का मतलब क्या करना है यहाँ, माइनस, डिफरेंस यानी माइनस, सम यानी प्लस। डिफरेंस ऑफ द लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर, वी शुड नो विच इज द लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर एंड द स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट नंबर, यानी पहले लिखना है हमें लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर और उसके बाद स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर, फिर उन दोनों का क्या करना है, डिफरेंस मतलब क्या, माइनस, ओके। नाउ यू टेल मी विच इज द लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर, फाइव डिजिट नंबर लुक दैट, वन टेन हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड 99,999 means 9, how many times? We have to repeat 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Largest, बोले कभी भी 9 से स्टार्ट करना है, 99,999, ओके। नाउ स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर, स्मॉलेस्ट मतलब 1 और 0 से, यानी हाउ मेनी डिजिट नंबर, 4, ओके, 1, 10, 100, 1000, यानी 1000, 1, 10, 100, 1000, 1, फोर डिजिट नंबर, 1, 2, 3, ठीक है, समझ में आया, लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर यानी 1000। अब इन दोनों क्या करना है, डिफरेंस, डिफरेंस मीन्स व्हाट वी हैव टू डू, माइनस, सो हियर नथिंग मीन्स वी हैव टू प्लेस हियर व्हाट, जीरो इन वन टेन हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड प्लेस, ओके। नाउ डू माइनस, इसका करना है माइनस, अभी करो, 9 माइनस जीरो नाइन, 9 माइनस जीरो ऑल्सो नाइन, हियर ऑल्सो 9 माइनस जीरो नाइन, 9 माइनस वन एट एंड हियर 9 माइनस जीरो नाइन, नाइन माइनस जीरो वॉट नाइन, ओके। सो व्हाट ऑप्शन वी आर गेटिंग हियर, 98,999, ये माइनस बराबर है ना, 9 माइनस जीरो नाइन, 9 माइनस जीरो आल्सो नाइन, 9 माइनस जीरो नाइन, 9 माइनस वन एट एंड 9 माइनस जीरो इक्वल टू नाइन, सो 98,999। सो व्हाट ऑप्शन, फर्स्ट ए बी सी डी, विच वन, ए 98,999, सो पुट राइट फॉर ऑप्शन ए, अंडरस्टूड। एक लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर लिखना है और दूसरा क्या पूछा है, स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर, फिर डिफरेंस, डिफरेंस से मतलब क्या करना है इन दोनों का, माइनस, गिव हियर माइनस साइन, हियर हियर आई हैव गिवन देयर माइनस, सो डू माइनस, देन यू विल गेट द आंसर, अंडरस्टूड। नाउ लुक दैट द सम ऑफ, सम ऑफ हाउ मेनी डिजिट नंबर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 10, 100, 10,000 लैक, द सम ऑफ 1 लैख एंड 11,111 इज 1,01,111, बी ऑप्शन 1,11,111, सी 11,111 और डी 10,101। व्हाट इट इज गिवन, द सम ऑफ 1 लैख और 11,111 का क्या करना है, सम, सम का मतलब क्या, प्लस, सो डू प्लस, 1 लैख हाउ मेनी जीरोस, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5 एंड नेक्स्ट नंबर 11,000, 1, 10, 100, 1,000, 10,000, ओके, 11,111 सम। अभी यहाँ क्या पूछा है, सम ऑफ, सम मतलब प्लस, अभी यहाँ पर लैक में नहीं है नंबर, तो
एम्प्टी प्लेस में जीरो भी डाल सकते हैं। नाउ डू प्लस, नाउ जीरो प्लस वन वन, जीरो प्लस वन हियर ऑल्सो वन, जीरो प्लस वन वन, जीरो प्लस वन वन हियर, जीरो प्लस वन वन एंड वन प्लस जीरो ऑल्सो वन। सो 1,11,111. सो विच ऑप्शन इज देयर? 1 लाख ए बी सी डी, ए बी सी और डी, 1,11,111. सो ऑप्शन नंबर बी, पुट राइट फॉर बी। नेक्स्ट फिफ्थ वन, ए नंबर वाज इंक्रीज्ड बाय 1 लाख, हाउ मेनी डिजिट नंबर? 1, 2, 3, 4, 5, 6. हाउ टू रीड? 1, 10, 100, 1,000, 10,000,000. ए नंबर व्हेन इंक्रीज्ड बाय 1 लाख बिकम्स 2,20,000. द ऑरिजिनल नंबर वाज, ऑप्शन गिवन 3,20,000, बी 3,30,000, सी 1,32,000 एंड डी 1,20,000. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज द ए नंबर व्हेन इंक्रीज्ड? रब डू रब ए नंबर, वी डोंट नो विच नंबर दैट वन, ए नंबर व्हेन इंक्रीज्ड, ए नंबर। नाउ ये नंबर हमें नहीं मालूम, लाइक जैसा है वैसा है नंबर को व्हेन इंक्रीज्ड। इंक्रीज का मतलब क्या करना है? बढ़ना, यानी प्लस बाय कितना? 1 लाख। ओके, हाउ मेनी जीरोस? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 बिकम्स, बिकम्स मतलब क्या? इक्वल टू, समझा है? 2,20,000, 2,20,000, समझा? ये देखे है 2,20,000 ए नंबर। अभी हमें नंबर फाइंड करना है, ओरिजिनल नंबर क्या आएगा, पर यहाँ पर नंबर कौन सा आएगा वो फाइंड करना है। ए नंबर, इसलिए यहाँ डैश प्लस क्यू प्लस, क्योंकि यहाँ इंक्रीज है, इसलिए प्लस 1 लाख। ओके, बिकम्स मीन इक्वल टू 2,20,000। अब यहाँ पर हम क्या ले सकते हैं इसको, यहाँ पर कुछ नहीं, मतलब यहाँ पर अभी एक्स भी ले सकते हैं आप, अननोन क्वांटिटी को। टेक एनी नंबर, एनी लेटर, स्मॉल लेटर, यहाँ पर क्या लेना है, मैंने अभी एक्स ले लिया, ठीक है, यानी अभी यहाँ पर x की वैल्यू हमें फाइंड करना है। तो ये x की वैल्यू फाइंड करने, राइट, दिस इज इक्वल टू साइड, ये कहाँ पर है नंबर 2,20,000 राइट हैंड साइड में, इक्वल टू के उधर में है, और ये 1 लाख कहाँ पे? लेफ्ट हैंड साइड में है। तो ये नंबर, यानी ये 2,20,000 की तरफ ये नंबर हमें ट्रांसफर करना है, भेजना पड़ेगा 1 लाख को। तो फिर इधर वाले नंबर ओ साइड में भेजना है, तो साइन चेंज होती है। अब देखो ऐसा x इक्वल टू ये जैसा है वैसा 2,20,000, ओके 2,20,000। अब प्लस का ये नंबर हम ओ साइड में भेज रहे हैं, तो प्लस का क्या हो जाता है? साइन चेंज, माइनस। वेन एवर वी आर, इफ वी वांट टू ट्रांसफर फ्रॉम दिस साइड टू नंबर, लेफ्ट हैंड साइड नंबर टू राइट हैंड साइड, देन इट विल गेट, साइन विल गेट चेंज, और अदरवाइज इफ यू वांट टू ब्रिंग राइट हैंड साइड नंबर टू द लेफ्ट हैंड साइड, देन ऑल्सो नंबर विल गेट चेंज, अंडरस्टूड? अब ये मत बोलो यहाँ माइनस कैसा है, क्योंकि ये नंबर हम उधर भेज रहे हैं, इसलिए प्लस का क्या हो गया? माइनस, माइनस 1 लाख। हमें 0, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, समझ में आया? यहाँ पर सबसे पहले ये पर ए नंबर है, ए नंबर नहीं मालूम था, हमने डैश रखे उसको फाइंड कर रहे हैं। व्हेन इंक्रीज, इंक्रीज मतलब प्लस बाय 1 लाख, तो 1 लाख लिखे, बिकम्स यानी ये नंबर मिलेगा हमें, यानी इक्वल टू बिकम्स मतलब 2,20,000। फिर यहां से एक्स यानी ये नंबर उधर ट्रांसफर किए, तो ये प्लस का क्या हो जाता? माइनस, ये नंबर पहले लिखना पड़ता। अब इन दोनों नंबर का क्या करना होगा हमें? माइनस, व्हाट वी हैव टू डू हियर? माइनस, सो डू हियर माइनस, विच टू नंबर माइनस? 2,20,000, 2,20,000, ओके, माइनस 1 लाख, 1 लाख, 1, 2, 3, 4, 5, अंडरस्टूड? नाउ डू माइनस, नाउ 0 माइनस 0, 0, हियर ऑल्सो 0 माइनस 0, 0, 0 माइनस 0, 0, 0 माइनस 0, 0, 2 माइनस 0, 2, एंड 2 माइनस 1, 1, सो 1,20,000, 1 लाख, व्हाट वी आर गेटिंग? 1,20,000, अंडरस्टूड दिस वन? सो विच ऑप्शन इज देयर? ऑप्शन नंबर डी, 1,20,000, ए बी सी डी, विच ऑप्शन वी गॉट हियर? आंसर डी, ऑप्शन नंबर डी, सो 1,20,000, अंडरस्टूड? सो वेन एवर लाइक दैट एग्जाम्पल गिवन, देन डू रब, देन फाइंड द आंसर, डायरेक्टली वी विल नॉट गेट द आंसर,
डोंट ट्राई टू बाय दैट वन लाइक दैट. सो फर्स्ट डू रफ एंड देन फाइंड द आंसर. अब लुक दैट राइट ट्रू और फॉल्स. ट्रू अदरवाइज फॉल्स. इफ स्टेटमेंट इज करेक्ट देन राइट ट्रू अदरवाइज फॉल्स. व्हाट इट इज योर फर्स्ट क्वेश्चन ऑन सब्सट्रैक्टिंग 9999 फ्रॉम 19999 वी गेट द स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर. यानी अगर माइनस किए ये नंबर, ये 9999 ये नंबर, अगर ये नंबर में से माइनस करेंगे तो क्या हमें स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर आता है क्या? अगर आया तो ट्रू, नहीं तो फिर फॉल्स. तो सबसे पहले ऑन सब्सट्रैक्टिंग दिस नंबर फ्रॉम दैट नंबर 9999 फ्रॉम 19999 कौन सा नंबर बड़ा है, फर्स्ट और सेकंड? यानी ये नंबर में से सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, इसलिए हमें ये पहले लेना पड़ेगा. 19999 सब्सट्रैक्ट ऑन सब्सट्रैक्टिंग, सो दैट्स व्हाई माइनस 9999. नाउ टू माइनस. नाउ 9 माइनस 0 सॉरी 9 माइनस 9 0. 9 माइनस 9 अगेन 0. 9 माइनस 9 0. हियर आल्सो 9 माइनस 9 0 एंड 1 माइनस 0 1. क्या है यार? 10,000. 1, 2, 3, 4, 5. 5 डिजिट नंबर. ओके, 1, 10, 100, 1000, 10,000. अब 10,000 क्या है? स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर है क्या? 10,000 इज द स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर आल्सो. स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर. ये स्मॉलेस्ट, हाउ मेनी डिजिट नंबर वी गॉट हियर? स्मॉलेस्ट 5 डिजिट, स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर 10,000 है ना, स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर. बराबर है? 1, 10, 1, 2, 3, 4, 5. 5 डिजिट नंबर. दिस इज स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर. बराबर हुआ है? जब हम ये नंबर में से ये नंबर माइनस करेंगे तो हमें स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर ही आ रहा है यहाँ पर, इसलिए स्टेटमेंट क्या है? ट्रू. सो व्हाट वी हैव टू राइट? ट्रू. अगर 5 डिजिट नंबर नहीं आता था तो फिर फॉल्स हो जाता था उसमें. अंडरस्टूड? सो नोट डाउन दिस वन. नाउ नेक्स्ट एग्जाम्पल लुक दैट 1, 2, 3, 4, 5, 6. नाउ लुक दैट हाउ मेनी डिजिट नंबर दिस वन? 6 डिजिट नंबर. 1, 10, 100, 1000, 10,000, लाख. 4,23,659. सम ऑफ 4,23,659 एंड 5,76,340 गिव्स द लार्जेस्ट 6 डिजिट नंबर. इन दोनों का अगर सम करने से लार्जेस्ट 6 डिजिट नंबर आता है क्या, वो चेक करना है हमें. ओके, नाउ राइट दिस रफ. डू रफ डायरेक्टली, वी आर नॉट गेटिंग आंसर. 4,23,659 एंड 5,76,340 सम. सम मीन्स व्हाट वी हैव टू गिव हियर? प्लस. नाउ डू एडिशन. नाउ 1, 10, 100, 1000, 10,000, लाख. ओके, 9 प्लस 0 9, 5 प्लस 4 9, अगेन 6 प्लस 3 9, हियर 3 प्लस 6 9, 2 प्लस 7 9 एंड 4 प्लस 5 9. ओके, 1, 10, 100, 1000, 10,000, लाख. 9,99,999. दिस इज व्हाट लार्जेस्ट, हाउ मेनी डिजिट नंबर? 1, 2, 3, 4, 5, 6. लार्जेस्ट 6 डिजिट नंबर. दिस इज लार्जेस्ट 6 डिजिट दो नंबर का एडिशन करने से दो नंबर के, तो हमें लार्जेस्ट 6 डिजिट नंबर आ रहा है. तो याद ही आया सम ऑफ 4,23,659 एंड 5,76,340 गिव्स द लार्जेस्ट 6 डिजिट नंबर. लार्जेस्ट 6 डिजिट नंबर आया ना एडिशन एड करने के बाद, इसलिए ये भी स्टेटमेंट क्या है? ट्रू है. अंडरस्टूड? थर्ड एग्जाम्पल लुक दैट टू रिड्यूस ए नंबर बाय 20,000 वी सब्सट्रैक्ट द नंबर फ्रॉम 20,000. टू रिड्यूस ए नंबर, रिड्यूस यानी कम करना, ए नंबर बाय 20,000. वही 20,000 को अगर क्या हम इसमें माइनस कर सकते क्या? वही सब्सट्रैक्ट द नंबर फ्रॉम 20,000. 20,000 में से 20,000 हम माइनस कर सकते क्या, कम कर सकते क्या? हाँ, यानी ये नंबर सेम नंबर है, 20,000 में से हम 20,000 माइनस कर सकते, इसलिए ये क्या है? स्टेटमेंट ट्रू. कोई भी नंबर हम किसी भी वही नंबर में से माइनस कर सकते हैं, कर सकते कि नहीं? जैसे 5 माइनस 5 कर सकते हैं, तो आंसर 0 आएगा. 20,000 में से 20,000 माइनस करेंगे तो आंसर 0 ही आएगा उसमें. वी कैन सब्सट्रैक्ट सेम नंबर फ्रॉम इट सेल्फ. ओके, नाउ नेक्स्ट फोर्थ वन. इफ वी एड 3,43,201 लाख, 3,43,201 एंड 2,62,001, वी डोंट नीड टू कैरी ओवर एनी वेयर.
क्या दिया है, अगर हम ये दो नंबर को ऐड करते हैं तो कैरी ओवर नहीं कर सकते कि यहाँ पूछा है, वी डोंट नीड टू कैरी ओवर, यानी एक तो एडिशन वाले एग्जांपल कैरी वाले रहेंगे या विदाउट कैरी वाले रहेंगे, ठीक है। तो हम चेक करेंगे इसको, तो लिखो यहाँ पर 343,201 एंड 262,001, इन दोनों क्या करना है एड। अब देखेंगे कैरी आता है या विदाउट कैरी वाला है, ठीक है, कैरी वाला है या विदाउट कैरी, देखो अभी 1+1 वंस वाला, वंस टेन्स हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड लाख, 1+1 टू, 0+0 जीरो, 2+0 टू, 3+2 फाइव, 4+6 टेन, टेन का जीरो, फिर कैरी आया यहाँ पर 1+3 फोर, 4+2 सिक्स, तो यहाँ पर कैरी आ रहा है यहाँ पर कौन से प्लेस में, लैक प्लेस में, वन टेन्स हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड लैक, लैक प्लेस में क्या कैरी आ रहा है यहाँ पर। लेकिन यहाँ दिया है वी डोंट नीड टू कैरी ओवर एनीवेयर, यहाँ लैक प्लेस में कैरी आ रहा ना इसलिए है कि नहीं है, लेकिन याद है वी डोंट नीड टू कैरी ओवर एनीवेयर, सो दैट्स व्हाई दिस स्टेटमेंट इज व्हाट फॉल्स। कैरी का एग्जांपल है और एग्जांपल में दिया है वी डोंट नीड टू कैरी ओवर एनीवेयर, है कि नहीं, यहाँ पर लैक में क्या आ रहा, कैरी आ रहा है, इसलिए वो स्टेटमेंट दिस क्वेश्चन इज रॉन्ग, अंडरस्टूड, सो नोट डाउन दिस वन। नाउ फिफ्थ क्वेश्चन, लुक दैट व्हाट इट इज गिवन, द सम ऑब्टेंड ऑन एडिंग 13,121 टू 11,010 is different from the sum obtained on adding 11,010 to 13,121. The sum obtained, यानी ये नंबर कौन सा है, 13,121 में ये नंबर मिलाएंगे तो आंसर जो आएगा वो, और ये नंबर दो ऐड करने से आंसर क्या सेम आएगा या अलग डिफरेंट आएगा, देखो यहाँ 131,211 मीन 13,121, हियर 11,010, यहाँ देखो 11,010 13,121, ये दो नंबर का आंसर और ये दो नंबर का आंसर अलग हो सकते क्या एडिशन में, द सम, सम यानी क्या करना है प्लस, जैसा अभी 10+3 कितना आएगा आंसर, 10+3 30, ठीक है, अभी 3+10 क्या करेंगे सेम है, उनका ऑर्डर हम चेंज कर रहे हैं, उसका भी 3+10 का भी आंसर क्या आएगा सेम ही आएगा एडिशन में, ठीक है, बराबर है, वैसा ही एग्जाम्पल डायरेक्ट डायरेक्ट भी समझ में आता ट्रू है या फॉल्स, या फिर उसको तुम प्लस करके देखो आंसर सेम आता है या डिफरेंट आता है तो आंसर सब, ठीक है, राइट हियर 13,121 प्लस 11,010, सो डू एडिशन, 1+0 वन, 2+1 थ्री, 1+0 वन, 3+1 फोर एंड 1+1 टू, मीन्स 24,131 आया। अभी यहां पर क्या करना है सेकंड, इसमें ये तो हुआ इसका और इसका एडिशन, इस डिफरेंट या लिखा है या डिफरेंट फ्रॉम द सब, अब इनका एडिशन करो 11,010 प्लस 13,121, 0+1 वन, 1+2 थ्री, 0+1 वन, 1+3 फोर एंड 1+1 टू, 24,131 आंसर क्या आ रहा है यहाँ पर सेम है, लेकिन यहाँ पर क्या दिया है डिफरेंट, द सम ऑब्टेन ऑन एडिंग 13,121 एंड टू 11,010 इज डिफरेंट फ्रॉम द सम ऑब्टेन ऑन एडिंग 11,010 टू 13,121, डिफरेंट आ रहा है आंसर, आंसर क्या आ रहा है यहाँ पर सेम आंसर वी ऑब्टेन, हियर सेम आंसर वी ऑब्टेन, सेम आंसर वी आंसर डिफरेंट नहीं आ रहा हमें, आंसर क्या आ रहा सेम आ रहा, इज इट इट, सेम आंसर विल ऑब्टेन, लेकिन यहां दिया है डिफरेंट इसलिए ये स्टेटमेंट क्या है फॉल्स, व्हाट इज दिस वन फॉल्स, अंडरस्टूड, सो नोट डाउन, रिमेनिंग थिंग्स वी विल स्टडी नेक्स्ट ब्रेक।